नमस्कार साथियों। अभी राजस्थान में दलितों पर बहुत शोषण हो रहा है, जिसमें ये चुराना की घटना हो, सुंदा माता की घटना हो, रविदास जी की। ये अभी नया एक झालावाड़ राधा बहन का ये 2023 में ऐसी कई राजस्थान में घटना हुई है। लगभग 4-5 साल से ज़्यादा शोषण हो रहा है। ऐसे में अभी एक होने का विषय है, एक होकर लड़ना चाहिए तो ही इंसाफ मिलेगा। सभी साथियों को आग्रह करता हूँ कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। ये आगे पूरा ऑडियो जरूर सुने। हेलो। हेलो, हाँ जी। मैं राधा बोल रही हूँ झालावाड़ जिला से। जी, ये झालावाड़ राजस्थान में है बहन? जी। हाँ बताइए बहन। आप कटारा जी बोल रहे हो क्या? हाँ, मैं लोकेश कटारिया बोल रहा हूँ, नेशनल भीम आर्मी का राष्ट्रीय अध्यक्ष। जी, मेरे को आपका कहीं से नंबर मिले थे तो मैं आपसे बात करना चाहती हूँ। जी दीदी बताइए बहन। मुझे क्या आपकी हेल्प चाहिए थी थोड़ी। बताइए बहन, क्या मामला हुआ? क्या है कि मेरे 2020 में सिंधी विशाल का मुकदमा दर्ज चल रहा है। अच्छा, ये सिंधी लोग कौन होते हैं? ये जर्नल वगैरह में आते हैं क्या बहन? जर्नल में आते हैं। जी बताइए बहन। तो क्या है कि ये मेरे को है ना, जो मैं इसकी बहन की हेल्प कर रही थी और ये लोग मेरे से झूठ बोल रहे थे। इन्होंने मेरा वीडियो बना के बोलते हैं कि शादी कर लो तुम, और फिर उसके बाद बोलते हैं कि तुम किसी से बोलोगे तो मैं वायरल कर दूंगा और अच्छा। मेरा भाई तुमसे शादी कर लेगा हाँ। और मैं तुम्हारा बच्चे को भी अपनाने के लिए तैयार हूँ। अच्छा। हाँ, उसके बाद है ना वो मुझे बदनाम कर रहा है, लोगों को मैंने पीछे लगा रखा है उसने, जो सलाह में। सिंधी ने? हाँ, सिंधी ने मेरे पीछे लगा रखा लोगों को कि ना, एक तो सलाम है और एक विकास गुज्जर है जो उसका 2-3 मर्डर में नाम है, और एक अंशु पुरुषवानी। ये लोग मुझे बदनाम करते हैं और ये बोलते हैं कि पैसे लेके राजीनामा करती है। अच्छा सर। तो मैं हेल्प मांगने के लिए भीम आर्मी के अंदर आई हूँ। तो भीम आर्मी वालों से 2 साल से मैं हेल्प मांग रही है कि मेरे साथ गलत हो रहा, मेरी वीडियो बना रखी इन लोगों ने जो मुझे ब्लैकमेल कर रहे हैं हर जगह। अच्छा। हाँ, मेरा मर्डर करने की भी बहुत बार कोशिश करी है इन लोगों ने। जी। और पहले मैं भीम आर्मी से तहसील अध्यक्ष थी बकानी से। अच्छा। और अब मैं आजाद समाज पार्टी से जिला अध्यक्ष हूँ। अच्छा, तो अब इन्होंने क्या मदद की आप? तो मैं इन लोगों से बोलती हूँ कि मेरी मदद करो, तो ये जो फरीद खान है झालावाड़ जिला का आजाद समाज पार्टी का जिला अध्यक्ष, हाँ। और राजकुमार है जिला प्रभारी भीम आर्मी का। जी। ये लोग बोलते हैं कि हमें खुल के बता क्या क्या हुआ है, हम हाँ। बहुत मदद करेंगे तुम्हारी। जी। मैंने सारी चीजें खुल के बता दी इन लोगों को। जी। जाके वो उससे सिंधी से मिल गए ये लोग, पैसे ले लिया है। हाँ, पैसा लेने का तो इनका धंधा है। हाँ, और मुझे बोलते हैं कि तुम माफी मांग लो इन लोगों से और तुम सॉरी मांग लो इन लोगों से। हाँ, और ये फरीद खान है ना, मुझे भवानी मंडी भीम आर्मी के नाम से मुझे मीटिंग करवाने के बहाने ले गया है। अच्छा। फिर मुझे वहाँ पे एक कूड़ा पे खड़ा कर दिया और 4-5 जनों ने मुझे घेर लिया। अच्छा। वहाँ पे मेरे ऊपर तांत्रिक क्रिया करवाई, मेरे ऊपर लींबू कटवाए इन लोगों ने। जी। बोलते हैं कि तुम यहाँ कपड़े खोल के यहाँ सो जाओ। अच्छा। और तुम, हाँ, और 50 लाख रुपया जादू से मंगवाएंगे और 3 आदमी जाएंगे तुम्हारे कमरे के अंदर। एक चीज बताओ सिस्टर, आप पढ़ी लिखी कितनी हो? मैं पढ़ी लिखी नहीं हूँ। अच्छा, आपको यही नहीं पता कि तांत्रिक इस तरीके से पैसा आता है क्या? आप इनके झांसे में आ गई। मैं पढ़ी लिखी नहीं हूँ। तो है ना, वहाँ से इन लोगों ने मेरे साथ रेप करा है 4-5 लोगों ने। और मैं वहाँ से बड़ी मुश्किल से जान बचा के भागी हूँ। बगीचे थे वहाँ पे, और मैं बड़ी मुश्किल से वहाँ पे इनकी आंखों में मर्चा फेंक के और फिर भागी हूँ। अच्छा। हाँ, और फिर भी मुझे ना वो फरीद खान बार बार मुझे फोन करता है और बोलता है कि आपने थाने में शिकायत दर्ज नहीं करी इनके खिलाफ? अभी नहीं करवाई। ये लोग मुझे जान से मारने की धमकी देते हैं क्योंकि ये 4-5 लोग हैं। तो थाने में शिकायत दर्ज करनी चाहिए ना आपको?
खाने में मैं अकेली घर से बाहर नहीं निकल सकती हूँ, क्योंकि इन फरीद खान है ना, ये लोग सभी को बताता है कि मैं धंधे वाली औरत हूँ, मैं धंधा करती हूँ, ऐसे बोलता है। अच्छा संगठन के लोगों को भी ऐसे ही बताता है कि वो गलत औरत है और अच्छा। उसका साथ मत दो। आपने प्रदेश जो आजाद समाज पार्टी और भीम आर्मी के जो प्रदेश अध्यक्ष है या प्रदेश प्रभारी है, उनको सूचना दी इस चीज के लिए? हाँ, मैं जयपुर भी गई थी। अच्छा। तो मैं चंद्रशेखर भाई से भी मिली हूँ। हाँ। और अनिल देनवाल जी से भी मिली हूँ मैं। हाँ। और कितने लोगों से, मोहन जी बेरवा से भी मिली हूँ मैं। हाँ। कितने लोगों से मिली हूँ मैं भीम आर्मी के, जी। कि ये लोग मुझे बदनाम करें, ये लोग, तो किसी ने भी मेरा साथ नहीं दिया है। अच्छा, चंद्रशेखर को आपने बताई ये कंडीशन? हाँ। तो उसने और क्या कहा? ये उसके बाद भी ये लड़की जो है ना, यहाँ का 12 जिला का एक वो है महेंद्रपाल, वो भी अच्छा। यूँ बोलता है कि भीम आर्मी के अंदर तुम्हारी कोई मदद नहीं करेगा। झालावाड़ के अंदर भी अगर तुम पैसे नहीं दोगे तो तुम्हारी कोई मदद नहीं करेगा। अच्छा, इन लोगों के सिंधी लोगों से इन्होंने भीम आर्मी वालों ने, आजाद समाज पार्टी वालों ने पैसा ले रखा है? हाँ, पैसे ले रखा है। अच्छा अच्छा। और मुझे बोलते हैं कि तुम सॉरी मांग लो। मैं, उनका फोन आता है ना, उन लोगों का फोन आता है तो मैं इनको बताती हूँ ना, तो ये बोलते हैं कि ना तुम माफी मांग लो इनसे, कि मेरे से गलती होगी दीदी। मतलब साला गलत भी तुम्हारे साथ है और माफी भी तुम ही मांगो, ये कहाँ का इंसाफ है? हाँ, कि तुम माफी मांग लो कि दीदी मेरे से गलती होगी और आज के बाद मैं कोई मुकदमा दर्ज नहीं कराऊंगी, ऐसे ऐसे बोलते मेरे से। चलो कोई बात नहीं, आप हमसे क्या मदद चाहते हैं ये बताइए? मैं आपसे पूरी मदद चाहती हूँ कि ये लोग है ना, इनके ऊपर मैं कार्रवाई चाहती हूँ, इनको फांसी की सजा मिले। तो आप क्या चाहते हैं? हमसे क्या उम्मीद है आपको? आपसे ये उम्मीद है मुझे कि आप मेरा साथ दीजिए, और मुझे बहुत उम्मीद है कि मुझे इंसाफ मिलेगा इस लड़ाई में। पीछे मत हटना, ध्यान रखना। नहीं, मैं पीछे हटने वाली नहीं हूँ। कल को सिस्टर ये नहीं होना चाहिए कि आप कम्प्रोमाइज करके बैठ जाए पैसे के लालच में, या इन लोगों की धमकी से डर जाए। धमकी की तो मेरी सुन लो, कोई साला इतना बड़ा बदमाश ना है कि तुम्हें टच कर देगा आज के बाद अगर हम आपके साथ लगी। दूसरी बात, अगर मैं जी बताइए। अगर मेरी बात सुनो, इतना सब कुछ मेरे साथ हुआ है और अब मरने से क्या डर लगता है? मैं मर भी जाऊंगी अगर मेरे इंसाफ के लिए, तो मुझे कोई दिक्कत नहीं है। नहीं, मरने तो हमने नहीं देंगे, मरने तो आपको हम नहीं देंगे। अगर आप हमारे समाज की बेटी हो और आपके साथ गलत हुआ है तो आपके हर तरीके से साथ है। आपके साथ वाकई में गलत हुआ है तो आपको पूरा नेशनल भीम आर्मी पूरी साथ है। और ठीक है, आप चिंता ना कीजिए, आप ठीक है, आप टेंशन मत लीजिए। हम जल्दी राजस्थान आके, और मुझे आप अपने इनके डिप्टी कलेक्टर साहब का, और इन जो ये नमक हराम है ना भीम आर्मी वाले, जो आजाद समाज पार्टी वाले, जी जी, इन कुत्तों का नंबर भेज देना मुझे व्हाट्सएप पे। ठीक है। इनका दिमाग मैं ठीक करूँगा जी।